السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ايها الذين امنوا انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. انما يريد الشيطان ان يوقع بينكم العداوه والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاه فهل انتم منتهون. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم علماء كرام, ذمہ داران مسجد و مدرسہ, اسلامی بھائیوں, بزرگوں, نوجوانوں, عزیز بچوں اور پردہ نشین خواتین اسلام, آج کے اس اجلاس میں میں تھوڑی دیر آپ کے سامنے جس عنوان کے تحت کچھ باتیں کروں گا وہ ہے بیڑی, سگریٹ اور تمباکو کے حرام ہونے کے اسباب. ہم جس دین اور جس مذہب کے ماننے والے ہیں, ہمارا یہ دین ہمیں زندگی گزارنے کے تمام تر طریقے بتاتا ہے. ہمارے لیے کیا اچھا ہے, ہمارے لیے کیا برا ہے, یہ ساری چیزیں بیان کر دی گئی ہیں. اور پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دو بنیادی صفات جو اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ذکر کی, فرمایا وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دنیا میں آنے کا جو مقصد تھا اور جو ان کو ذمہ داریاں دی گئیں, ان میں سے دو اہم ذمہ داریاں یہ تھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کے لیے پاکیزہ اور اچھی چیزیں حلال کرتے تھے, خبیث, بیکار اور گندی چیزوں کو آپ نے حرام کیا ہے اور آپ کا یہ کام تھا. ہماری شریعت نے ہم سب کا بڑا خیال رکھا ہے ہر اعتبار سے, چاہے گھریلو مسائل ہوں, باہر کی زندگی کے مسائل ہوں, تمام طرح کے مسائل کو تفصیل سے بیان کر دیا ہے. ہمیں نیکی کرنے کا حکم دیا ہے اور ہمیں گناہ سے بچنے کی تاکید کی ہے. پھر سوال یہ اٹھتا ہے کہ نیکی کیا ہے, گناہ کیا ہے. اس سلسلے میں ایک مشہور حدیث ہے حضرت نواس بن سمعان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی, کہتے ہیں میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا عن البر والاثم, نیکی اور گناہ کے بارے میں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نیکی کیا ہے, گناہ کیا ہے بتایا. فرمایا البر حسن الخلق, ہر اچھا کام یہ نیکی ہے, ہر اچھی چیز جو آپ کریں وہ نیکی ہے. گناہ کیا ہے؟ والاثم ما حاک فی صدرک, اور گناہ یہ ہے کہ آپ کے دل میں کھٹکا لگ جائے, اندیشہ ہو. وَكَرِهْتَ أَن يَطَّلِعَ عَلَيْهِ النَّاسِ, اور آپ کو یہ ڈر محسوس ہو کہ کہیں یہ کام جو میں کر رہا ہوں یہ کرتا ہوا مجھے کوئی دیکھ نہ لے. اگر یہ اندیشہ, یہ کھٹکا آپ کے ذہن میں, سینے میں, دماغ میں, دل میں آ رہا ہے تو یہ سمجھ جائیں کہ یہ گناہ کا کام, یہ سمجھ جائیں. اور ہوتا یہ فطری چیز ہے کہ جب بھی ہم کوئی غلط کام کرتے ہیں, خبیث اور گندا کام کرتے ہیں, فوراً ہمارے ذہن میں خیال آتا ہے. آپ گندی ویڈیوز لوگوں کے سامنے نہیں دیکھتے, کیوں؟ اس لیے کہ آپ کو پتا ہے گندا کام کر رہا ہوں. کتنے لوگ ہیں سگریٹ پیتے ہیں, عام لوگ, ایک امام صاحب نظر آ جائے, کوئی اور نظر آ جائے, والد صاحب نظر آ جائے تو وہ سگریٹ پیچھے کر لیتے ہیں. کیوں؟ ان کو پتا ہے کہ یہ گندا کام کر رہے ہیں, ان کو معلوم ہے کہ یہ گندا کام ہے اور اس کام سے مجھے بچنا ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے آسان طریقے سے گناہ کی تعریف بیان کر دی. گناہ یہ ہے کہ وہ کرتے ہوئے آپ کے دل میں کھٹکا آ جائے, آپ کا ضمیر آپ کو کہے کہ یہ غلط کر رہا ہے تو. وَكَرِهْتَ أَن يَطَّلِعَ عَلَيْهِ النَّاسِ,
और आपको ये बात अच्छी ना लगे कि कोई आपके बारे में जान जाए कि ये बंदा सिगरेट पीता है, बीड़ी पीता है, या तंबाकू खाता है, या इस किस्म के और कोई हरकत करता है। तो ये है नेकी और यह है गुनाह। नेकी और गुनाह की तारीफ जान लेने के बाद अब आप ये समझें, ये बात जाने कि हर किस्म के गुनाह से बचना हमारे लिए जरूरी है, छोटा गुनाह बड़ा गुनाह, कुफ्र और शिर्क से लेकर के जो भी छोटे से छोटा गुनाह हो सकता है, उन तमाम तरह के गुनाहों से हमें बचना है, ये हमारी जिम्मेदारी है। हाँ, इंसान होने के नाते बाज दफा गलतियां हो जाएंगी, बाज दफा गुनाह का काम हो जाएगा, बाज दफा कोई और गलत हरकत हम कर जाएंगे, लेकिन जैसे ही होश आ जाए, जैसे ही इत्तला मिल जाए, खबर हो जाए कि आप ये गलत कर रहे हैं या ये गुनाह का काम है, फौरन आपको उससे बचना है, ये आपकी जिम्मेदारी है। हर किस्म के गुनाह के काम से हम अपने आप को बचाएं। ये बात भी जान लिया आपने, तो अब आइए जो हमारा असल मौजू है, ये जानते हैं कि बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू ये हराम है तो क्यों है। बहुत सारे लोग मकरूह कहते हैं, मकरूह कि खा लिया गुनाह नहीं मिलेगा, बच गए तो सवाब मिलेगा, इस पर भी आएंगे। तो सबसे पहले जो बहुत सारे उलमा ने जिक्र किया है कि बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू वगैरह ये हराम है, तो हराम होने के असबाब क्या है, मैं वो असबाब आपके सामने रखूंगा। पांच बुनियादी चीजें, खुद आप अंदाजा लगा ले कि बीड़ी हराम है कि नहीं है, सिगरेट हराम है कि नहीं है, और जो है तंबाकू खाना हराम है कि नहीं है। पहली चीज, इनके अंदर नशा पाया जाता है। सबसे पहली चीज, नशा पाया जाता है, और इसका एहसास उस बंदे को नहीं होता जो सिगरेट पीने का आदी हो, इसका एहसास उसको होगा जिसने अभी अभी पिया हो, जिसने अभी अभी। एक बंदा जो सिगरेट पीता है, पहली मर्तबा जब उसने पिया था उसको अजीब सा महसूस हुआ, उसको अजीब सा लगा, और उसका जहन, उसका दिमाग ऐसा लगा कि माउफ हो जाएगा, उसका सर चकराना शुरू हो गया। क्यों? इसलिए कि उसमें नशा है, उसमें नशा है। और हदीस है प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, मा अस्कर कसीरुहु फकलीलुहु हराम, कि जिस चीज की ज्यादा मकदार, ज्यादा क्वांटिटी नशा पैदा करे, उसकी कम मकदार भी आपके लिए लेना हराम है, आपके लिए लेना हराम है। तो बीड़ी के अंदर, सिगरेट के अंदर, तंबाकू के अंदर नशा होता है और नशा हराम है, लिहाजा पता ये चला जिस चीज के अंदर भी नशा आ जाए वो चीज आपके लिए हराम हो जाएगी। भाई शराब अंगूर से बनता है, शराब बहुत सारी चीजों से बनाया जाता है, उसी में से अंगूर भी है, तो क्या आप कहेंगे कि अंगूर से बनता अंगूर हलाल है शराब पिया जा सकता है? नहीं पी सकते आप। अंगूर हलाल है जब आप अंगूर खाएं, किशमिश बन जाए वो खाएं हलाल, लेकिन उसी से अगर शराब बना ली जाए वो हराम है आपके लिए, आप उसका इस्तेमाल नहीं कर सकते। ऐसे कोई भी हलाल चीज है उससे हराम चीज बना ली जाए आपके लिए हराम हो जाएगी। एक गिलास दूध का है, उसके अंदर एक कतरा पेशाब का डाल दिया जाए, हराम, आप उसको नहीं पिएंगे, आपकी तबीयत नहीं कहेगी कि आप उसको पिए। आप उसके अंदर कोई गलत चीज डाल दें, कोई कचरा डाल दें, या आप गटर से पानी लेकर के दूध में डाल थोड़ा सा, तो क्या कहेंगे दूध हलाल है, पाक है, पाकीजा है, पी लो, चलेगा? नहीं चलेगा। पहली चीज, इसके अंदर नशा होता है, नशा हराम है, लिहाजा जिस चीज के अंदर भी नशा होगा उसका इस्तेमाल करना आपके लिए हराम होगा। दूसरा सबब, दूसरी वजह, वो ये है शर के काम में ताउन। सिगरेट पीना क्या है? बुरा काम है, हर कोई मानता है, चाहे वो उसको मकरूह बोले चाहे हराम बोले, लेकिन ये मानता है कि सिगरेट पीना अच्छी बात नहीं है, अच्छी आदत नहीं है, तंबाकू खाना ये कोई अच्छा काम नहीं है, शरीफों का काम नहीं है। तो जब ये पता चल गया कि ये काम बुरा है, तो आप बुराई के काम पर किसी की मदद नहीं कर सकते। अल्लाह ने उसूल दिया सूरतुल माईदा की आयत नंबर 2 में, वतआवनू अलल बिर्र वत्तक्वा, नेकी और तकवा के काम पर एक दूसरे की हेल्प करो, मदद करो। वला तआवनू अलल इस्मि वल उदवान, गुनाह के काम पर, सरकशी और जुल्म के काम पर आप किसी की भी मदद मत करें, किसी की भी मदद मत करें। एक बंदा है घर में सिगरेट तो नहीं पीता, लेकिन कोई मेहमान आ गया सिगरेट पीने वाला, उसके लिए बड़े शौक से सिगरेट मांगा करके देता है। क्यों दे रहे हैं आप? ये गुनाह के काम पर ताउन कर, खुद तो नहीं पीते अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन वो आ गया उसको सिगरेट आप मांगा करके दे रहे हैं। आपके घर में कुछ मिस्त्री है काम कर रहे हैं, वो सिगरेट पीते हैं, बीड़ी पीते हैं, तंबाकू खाते हैं, आप उन्हें तंबाकू वाला पान, बीड़ी, सिगरेट मंगा करके देते,
आप खुद नहीं खा रहे, आप उसको खिला रहे हैं, मंगा करके दे रहे, अपना पैसा दे रहे। वला तआवनु अलल इस्मी वल उदवान, गुनाह और जुल्म के काम पर मदद नहीं करना। अच्छा, बहुत सारे लोग कहते हैं ये मार्केट में आ रहा है हम खाते हैं, आप खाना बंद कर दे मार्केट में आना बंद हो जाएगा, खाना बंद कर दे मार्केट में आना बंद हो जाए। जैसे खवातीन ना मार्केट में जाओ तो रंग बिरंग के बुरके नजर आते हैं, सादा बुरका मिलते ही नहीं, क्यों? दुकान वाले से पूछो, कहता डिमांड ही नहीं, सबको जो है डिजाइन वाला बुरका चाहिए, टाइट बुरका चाहिए, नक्शो निगारी वाला और अच्छे से जो है जिसके अंदर डेकोरेशन किया गया हो, बेहतरीन सा हो, वो चाहिए। तो भाई डिमांड एंड सप्लाई, जैसी डिमांड होगी वैसी सप्लाई होगी, फिर मार्केट में चीजें आएंगी। आप डिमांड करना बंद कर दें, आप खाना बंद कर दें, आप इस्तेमाल करना बंद कर दें। ये आपकी इस गली में जितनी दुकानें हैं इन दुकानों पर आप सामान लेना बंद कर दें, ये दुकानें बंद कर देंगे। ऐसे ही आप बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू, चैनी, खैनी, जो भी आप खाते हैं तंबाकू की किस्म है, आप इनके कामों में ताउन कर रहे हैं। कंपनियों का ये सारा सामान लोग खरीद रहे हैं, इसलिए कंपनियां बना रही हैं। आप खरीदना बंद कर दे, कंपनी वाले बनाना बंद कर देंगे। वला तआवनु अलल इस्मी वल उदवान, हमारी शरीयत कहती है गुनाह के काम पर मदद करना हराम है। और ये आप बीड़ी, सिगरेट, तंबाकू खाकर, लेकर, खरीद कर एक गलत काम पर ताउन कर रहे हैं, लिहाजा आपका ये काम क्या होगा? हराम होगा। ये दूसरा सबब। तीसरा सबब, दूसरों को तकलीफ देना, दूसरों को तकलीफ देना। कुछ होशियार खान, हमारी अपनी जबान, सिगरेट तो पीते हैं लेकिन कैसे पीते हैं? रास्ते में चल रहे सिगरेट पी रहे, धुआं उड़ा रहे, किसको तकलीफ दे रहे? खुद तो तकलीफ ले रहे हैं, साथ साथ किसको दे रहे? पीछे लड़का आ रहा है, पीछे औरत आ रही है, पीछे कोई बच्ची आ रही है, पीछे कोई आम इंसान आ रहा है, उसका सिगरेट बीड़ी से कोई ताल्लुक नहीं है, ये धुआं छोड़ता है, ये उसकी नाक में पहुंचता है पीछे। दूसरों को तकलीफ देने का आप सबब बन रहे हैं। और दूसरों को तकलीफ देना, अल्लाह ने क्या कहा? والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا واثما مبينا, जो लोग भी मोमिन मर्दों को औरतों को तकलीफ दे, चाहे बोल कर या करके या कहकर, हरकत से, जबान से, अमल से, कौल से, फेल से, जैसे भी तकलीफ दे आप, ये इतना गंदा काम है कि इसकी वजह से आपको अल्लाह की तरफ से सजा मिल सकती, सजा मिल सकती। इसीलिए आप देखें बहुत सारे इलाके, गो वगैरह का इलाका आपके इस मुल्क के अंदर है, आप पब्लिक प्लेस में, पब्लिक आवामी मकामात पर सिगरेट नहीं पी सकते, पाबंदी है। शराब आम जगहों पर पी सकते हैं, हुकूमत ने अलाउड किया हुआ, लेकिन सिगरेट नहीं पी सकते। क्यों? इसलिए कि शराब का नुकसान सिर्फ उसी बंदे को होगा पीने की वजह से, लेकिन सिगरेट का नुकसान पीने वाले को भी होता है, और जो आसपास में लोग बैठे हुए होते हैं, आने जाने वाले होते हैं, उनको भी उसका नुकसान होता है। दूसरों को तकलीफ देने का आप सबब बनेंगे या बनते हैं या बन रहे हैं, इसकी वजह से भी ये सिगरेट का इस्तेमाल करना आपके लिए नाजायज है और हराम है। चौथा सबब, अपने आप को हलाकत में डालना, अपने आप को हलाकत में डालना। सिगरेट पीने का नुकसान, कितनी रिपोर्टें आप पढ़ें, साल भर में लाखों की तादाद में सिर्फ सिगरेट की वजह से, तंबाकू और बीड़ी की वजह से कैंसर और इन जैसी बुरी और बड़ी बीमारियों में लोग मुब्तला होते हैं और मर जाते हैं, मर जाते हैं। पैकेट पर भी लिखा हुआ है, धड़ल्ले से लोग कर रहे हैं, धड़ल्ले से। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? कुल उम्मती मुआफा इल्ला मुजाहिरीन, मेरी उम्मत के हर बंदे को माफ कर दिया जाएगा सिवाय उसके जो खुल्लम खुल्ला गुनाह का काम करता। सब पता है आवाम रोड पर, कुछ नौजवान इसलिए सिगरेट पीते हैं ये बताने के लिए कि मैं जवान हो गया हूं, मैं जवान हो गया हूं सिगरेट। और आजकल तो लोगों ने बड़ा आदमी बनने के लिए सिगरेट पीना शुरू कर दिया, जैसे लोग आईफोन खरीदते हैं ना किस्तों में, पैसा नहीं है जेब में, कर्जा ले रहे हैं, इंस्टॉलमेंट पे ले रहे हैं, आईफोन इस्तेमाल करते हैं। ऐसे ही कुछ लोग हैं कि जो सिगरेट पीते हैं इसलिए मैं बड़ा आदमी, मैं बड़ा आदमी, आईफोन ले लिया कवर नहीं लगाएगा, ऐसे ही सिगरेट पीता है ताकि धुएं भी ऐसे उड़ाता है कि बहुत बड़ा आदमी, और जेब में एक चिल्लर नहीं है, जेब में एक चिल्लर नहीं है, लेकिन अपने आप को बड़ा आदमी शो कर रहा। अपने आप को आप हलाकत में डाल रहे हैं, अपना नुकसान कर रहे हैं, आप अपनी जिंदगी को तबाह कर रहे हैं। और याद रखें ये जो जिंदगी अल्लाह ने दी है ये किसकी है? हमारी है।
किसकी है ये जिंदगी? हमारी है। हम इसके मालिक हैं? हम इसके मालिक नहीं है। हम इसके मालिक नहीं है, अल्लाह ने ये जिंदगी दी है। इसीलिए जब कोई इंतकाल कर जाता है क्या कहते हैं हम? इन्ना लिल्लाह, हम अल्लाह के लिए। व इन्ना इलैहि राजिऊन, और उसी की तरफ हमें लौट करके जाना है। ये जिंदगी जो अल्लाह ने दी है ना, ये अमानत है, ये अमानत है, इसकी कद्र करें। इसीलिए अल्लाह ने बड़ी मोहब्बत से कहा, वला तुल्कु बिअयदीकुम इला तहलुका, कि अपने आप को हलाकत में मत डालो, जानबूझ करके किसी हलाक होने वाली जगह पर अपने आप को मत ले जाओ, खत्म हो जाओ। और दूसरी जगह अल्लाह ने क्या कहा, वला तक्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को कत्ल मत करो। आपको एहसास नहीं होता इसका, स्लो पॉइजन है ये, धीरे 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 असर करता है। और फिर एक दिन आता है उस स्टेज पर आप पहुंचते हैं कि डॉक्टर ऐलान करता है फेफड़ा खराब, सांस लेने में दुश्वारी, कैंसर, ये इस जैसी और दीगर बीमारियां ये पैदा हो रही हैं। इंसान अपने आप को हलाकत में डाल रहा है, अपने ही हाथों से, अपने ही कमाए हुए पैसों से इंसान अपने आप को रफ्ता रफ्ता कत्ल कर रहा होता है, और समझता बड़ा अच्छा काम कर रहा, समझता बड़ा अच्छा काम कर रहा। भाई आपको मारने कोई और नहीं आता, आप खुद अपने आप को मार रहे हैं, आप खुद। और शायद इससे पहले मैंने यहां कहा आपको कि हमारे यहां लोग सिगरेट बीड़ी पीते हैं, कहीं भी फेंकते हैं, कचरा करते हैं, पान खाते हैं, तंबाकू वाला पान खा रहे, कहीं भी पिचकारी मार रहे, दीवार गंदी कर रहे हैं, सड़कें गंदी कर रहे हैं, अवामी मकामात को गंदे कर रहे हैं, और न जाने कौन कौन सी जगह, बाइक पर आदमी सवार है जा रहा है, पिचकारी मारता, पीछे वाले के कपड़े पर पड़ जाता है, उसका कपड़ा खराब हो जाता है, कितने मसाइल है ऐसे। आप अपने आप को भी हलाकत में डाल रहे हैं, आपकी वजह से दूसरों को तकलीफ हो रही है। तो सिगरेट बीड़ी तंबाकू इस वजह से हराम है क्योंकि आप अपने आप को इसका इस्तेमाल करके मारते हैं, कत्ल करते हैं, और शरीयत इसकी इजाजत आपको नहीं देती है कि आप अपनी जान अपने हाथ से लें, आप अपने आप को कत्ल करें, आप अपने आप को हलाक करें, अल्लाह ने इसकी इजाजत नहीं दी है। और याद रहे कि ये खुदकुशी के जुमरे में आता है, ये खुदकुशी के जुमरे में आएगा, और इसकी वजह से अल्लाह आपसे कल कयामत के दिन सवाल करेगा कि ये जिंदगी मैंने दी, अन उम्र ही फीमा अपना, जिंदगी दी, कहाँ लगाया, कैसे गुजारा, इसका कैसे इस्तेमाल किया। तो ये वजह नंबर चार, सबब नंबर चार। पांचवा और आखिरी सबब जो इस हवाले से है वो ये कि हम सिर्फ इंसानों को तकलीफ नहीं देते हैं बीड़ी सिगरेट पीकर, हम सिर्फ जो है अपने आप को तकलीफ नहीं देते हैं बीड़ी सिगरेट पीकर, बल्कि हम अल्लाह की नूरानी मखलूक फरिश्तों को भी तकलीफ देते हैं। कितने ऐसे यहां नमाज पढ़ने आते हैं, कोई भी मस्जिद में सिगरेट बीड़ी का आखिरी कश मस्जिद के बिल्कुल गेट के सामने लिया, नीचे फेंका, बचा हुआ हिस्सा पैर से रौदा, मस्जिद में एंट्री करता, बगल में खड़ा हो गया, पूरी नमाज खराब हो जाती, मुंह से बदबू आ रही होती। आप सोचें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हलाल चीज जिसके खाने से कच्चा आप खा ले बदबू आती है मुंह से, फरमाया मन अकल सूमन औ बसलन फलियातज़िलना औ लियातज़िल मस्जिदना, जो प्याज खाए लहसुन खाए कच्ची तो वो हमारे करीब ना आए, हमसे दूर रहे, हमारी मस्जिद से दूर रहे। नबी ने कच्ची चीज जो हलाल है मुंह से बदबू आएगी, उसको खाएंगे, मस्जिद में आएंगे, नमाजियों को तकलीफ होगी, नबी ने मना किया। और हमारे यहाँ लोग सिगरेट बीड़ी पीकर, तंबाकू खा करके, बल्कि तंबाकू की आखिरी पिचकारी कुल्ली करते हुए मस्जिद के वजू खाने पे डालते हैं। कितने लोग पान खा के आते हैं यहां पर, वजू करना शुरू करते हैं, वो मुंह में पानी डालते हैं, सारा जो मवाद है वो मस्जिद के वजू खाने की नाली में जाता है। आपका घर है, आप इसके मालिक हैं, किसने इजाजत दी आपको कि आप अपने मुंह की पिचकारी, बलगम, गंदगी यहां ला करके मस्जिद के वजू खाने में डालें? कितने ऐसे हैं, तीन मरतबा कुल्ली करना सुन्नत है और मुंह को साफ करने के चक्कर में पांच पांच मरतबा कुल्ली कर रहे हैं, सुन्नत के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, किसने इजाजत दी है? ये आप सुन्नत के खिलाफ काम कर रहे हैं। तो जब कच्ची चीज, हलाल चीज खा करके आप मस्जिद नहीं आ सकते, तो सिगरेट पीकर, बीड़ी पीकर, तंबाकू खाकर आप मस्जिद में कैसे आ सकते? नबी ने फरमाया दूर रहो। क्यों? फइन्नल मलाइका तताअज़ा मिम्मा यतअज़ा मिन्हु बनू आदम, क्योंकि फरिश्तों को भी उन चीजों से तकलीफ होती है जिससे इंसानों को तकलीफ होती है।
जिससे इंसान, भाई मुझे बुरा लग रहा है, धुआं सिगरेट का, बीड़ी का, तंबाकू की बू मुझे अच्छी नहीं लग रही, आपके मुंह से बदबू है। और एक बात इसी में, ये तंबाकू बीड़ी सिगरेट खाने और पीने वाले जितने लोग हैं, कभी अपनी बीवियों से पूछना वल्ला ही, क्या उनको ये गवारा है कि आप अपने मुंह की बदबू लेकर के उनके साथ तन्हाई में रहे? आपकी मोहब्बत में तो कहती नहीं कुछ, बर्दाश्त कर लेती है, लेकिन उसके जमीर से, उसके दिल से पूछो कि आपके मुंह की वो बदबू कितनी बुरी महसूस होती है उसको। एहसास नहीं करते हम, एहसास नहीं करते, और पहुंच जाते बीवी बच्चों के पास, पहुंच जाते वही मुंह लेकर के और वही सब कुछ लेकर के। इंसानों को तकलीफ हो रही, फरिश्तों को तकलीफ दे रहे आप। कौन से फरिश्ते? कौन से फरिश्ते? जिनसे गुनाह नहीं होते, जिनसे गलतियां नहीं होती, जो काम के लिए दुनिया में मामूर हैं, हमारे साथ रहते, हम उनको तकलीफ दे रहे हैं। इंसानों को तो छोड़िए, हम फरिश्तों को तकलीफ दे रहे हैं। तो फरिश्तों को तकलीफ देना भी एक अहम वजह है ये बीड़ी के, सिगरेट के, तंबाकू के हराम होने के। ये पांच असबाब मैंने आपके सामने रखे, फैसला आप करें कि बीड़ी पीना, सिगरेट पीना, तंबाकू खाना हलाल है कि हराम है। जिसका जमीर गवारा करे वो अपने रिस्क पर और अपनी जिम्मेदारी पर खाए पिए। भाई कितने लोग हैं, समझाओ, बताओ उनको, कहो, कितने लोग ऐसे खाते हैं पीते हैं, कहते हैं बाथरूम नहीं होता। ये मुसीबत आपने पाली हुई है, अल्लाह ने तो सही तरीके से आपको पैदा किया था ना, आप नॉर्मल थे, सारी चीजें अपने वक्त पर हो रही थी, कर रहे थे आप, लेकिन आपने अपने आप को एक लत में लगा दिया, बीड़ी के, सिगरेट के, तंबाकू के, और आप ये उज्र पेश करते, नहीं वॉशरूम नहीं होता, ऐसा नहीं होता, वैसा नहीं होता, दिमाग ठिकाने पे नहीं आता, जब तक ऐसा ना करो तब तक हम अपना काम नहीं कर पाते। जब आप शरीयत की तालीम के साथ खिलवाड़ करेंगे तो अल्लाह ताला आपकी जिंदगी को मुश्किल में डाल देगा। इसी मफहूम को सूरह ताहा की आयत में अल्लाह ने क्या कहा, वमन अअरदा अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन दनका, जो मेरे जिक्र से एराज करे। और जिक्र ये आम लफ्ज है, आम लफ्ज है, कुरान की तिलावत भी है, अल्लाह को याद करना भी है, अल्लाह की बातों से मुंह मोड़ना भी है। अल्लाह क्या कहते, फइन्न लहू मईशतन दनका, हम उसकी जिंदगी को अजीरन कर देते, तंग कर देते। वनहशरुहु यौमल क़ियामति आमा, हम उस बंदे को अंधा बनाकर क़यामत के दिन उठाएंगे, कहेगा रब्बी लिमा अशरतनी आमा, अल्लाह तूने मुझे अंधा बनाकर क्यों उठाया, वक़द कुंतु बसीरा, मैं दुनिया में देख सकता था। अल्लाह क्या कहेंगे, कज़ालिका अतत्का आयातुना फनसीता, मेरे बंदे याद कर, दुनिया में मेरी आयतें, मेरी बातें तुझ तक पहुंची, तुझे बताई गई कि ये काम हलाल है, ये हराम है, इसको लो, इसको छोड़ो, फनसीता, तू भूल गया, तूने अमल नहीं किया। वकज़ालिका अल्यौम तुंसा, आज तुझे भी भुलाया जा रहा, हिसाब बराबर, शिकवा और शिकायत किस बात की, शिकवा शिकायत किस बात की। तो मेरे भाइयों और बुजुर्गों, समझने की कोशिश करें, आपका माल जा रहा है, आपकी जिंदगी जा रही है, आपकी सेहत जा रही है, आप उसका असर आपके बीवी बच्चों पर भी होता है, ये तमाम चीजें हम समझते नहीं। अच्छा आप एक अंदाजा कर लें, एक दिन में आप एक ही सिगरेट का हिसाब लगाएं, एक दिन में एक सिगरेट पीते, कितने ऐसे हैं सिगरेट दिन भर में दो दो तीन तीन चार चार पी रहे हैं, लेकिन मस्जिद मदरसे में पढ़ने वाले बच्चे और बच्चियों की फीस नहीं भर रहे, पान बराबर खा रहे हैं, लेकिन फीस के लिए बोले मुली साहब, इमाम साहब, सदर मुदर्री साहब, तो मुली साहब पैसा नहीं है, अगले महीने दूंगा, फीस के लिए पैसा नहीं है, और पान और बीड़ी और सिगरेट के लिए पैसा है आपके पास। आपकी जैसी नीयत होगी अल्लाह वैसी बरकत भी आपकी जिंदगी में रखता है, आप जैसा काम करेंगे वैसा अंजाम आपके साथ होगा, आप अच्छा करेंगे अच्छा नतीजा आएगा, बुरा करेंगे बुरा, आपके पास पैसा होगा, लेकिन वो सिर्फ हराम कामों के लिए, नाजायज कामों के लिए, गलत कामों के लिए निकलेगा, अच्छे कामों के लिए आप पैसा नहीं निकालेंगे। पैसा इसी को अल्लाह ने क्या कहा सूरतुल बकरा में, अश्शैतानु यईदुकुमुल फक्र व यअमुरुकुम बिल फहशा, शैतान तुम्हें फकीरी से डराता, फकीरी कहता अरे मस्जिद में दोगे, फीस दोगे पढ़ने के लिए, मुली साहब इतना पैसा दोगे, फकीर हो जाओगे, लेकिन वही पैसा आप सिगरेट पीने में लगाएंगे तो शैतान आपको कुछ नहीं कहेगा, आपके दिल में ये बात ही नहीं लाएगा, पी लो चलता है, देखा जाएगा क्या होता है, कुछ नहीं होता, ये शैतान की हरकत है। तो भाई तसव्वुर करें, सोचें, अपनी जिंदगी को तब्दील करने की कोशिश, कोई फायदा वल्लाही एक जर्रे का फायदा नहीं। और याद रखें तीन बातें मैं बताकर बात खत्म करूंगा। सबसे पहली बात, पैगाम के तौर पर, मैसेज के तौर पर, नंबर एक, अपनी सेहत की कदर करो, अपनी सेहत की कदर करो। सेहत एक बार गई दोबारा पलट कर नहीं आएगी। नबी ने फरमाया, वसिहत का कब्ल सकमिक,
अपनी सेहत को गनीमत जानो बीमारी के आने से पहले। बीमारी के आने से कितने ऐसे हैं बेड पर पड़े, कोई हॉस्पिटल में है, कोई घर में है, कोई कहीं है, कोई कहीं है। पीछे वजह क्या है? नशा आवर चीजों का इस्तेमाल करना, सेहत की कदर नहीं किया। सेहत की कदर करो। दुनिया वाले क्या कर रहे हैं छोड़ो, कौन क्या पी रहा है, क्या खा रहा है, क्या नहीं कर रहा है छोड़ो, इसकी फिक्र आप अपनी जिंदगी देखो, अपने आप को देखो। कितने पैसे आप लगा देते हैं महीने में, साल भर में, उससे अच्छा खासा आप कोई नेकी का काम कर सकते हैं, कोई नेकी का काम कर सकते। वल्लाही एक साल में सिगरेट पीने वाला बंदा जितने पैसे का सिगरेट पीता है, उस एक साल का पैसा बचा ले किसी तामीर होने वाली मस्जिद में, वो दो मुसल्ले का खर्चा आसानी से ले सकता है। दो मुसल्ले की कीमत उसने मस्जिद में अदा कर दी, जब तक मस्जिद रहेगी तब तक उसको सवाब मिलता रहेगा। इस जाविये से, इस एंगल से हम सोचते नहीं है, बस जो दिल को आ गया कर लिया, दिल में आ गया अच्छा लग रहा है काम कर रहा है। गलत बात। अपनी सेहत की कदर करो और अपनी सेहत को, जवानी को, ताकत को इबादतों में लगाने की कोशिश करो। दूसरी बात, मालो दौलत को गलत जगह में, हराम जगह में, नाजायज जगह में इस्तेमाल करने से अपने आप को बचाओ। अल्लाह कयामत के दिन माल के ताल्लुक से दो सवाल करेंगे, वान माली ही मिन अइन तसबहु व फीमा अनफक़ो, माल कमाया कहां से, लगाया कहां पर, ये दो सवाल होगा। कितने हमारे लोगों के दरमियान है, माल हलाल तरीके से कमाते हैं लेकिन लगाते कहां हैं, हराम जगह पर। हलाल कमाया है, हलाल तरीके से मेहनत करके कमाया है लेकिन लगाया कहां पर, हराम जगह पर। कितने ऐसे हैं आप देखें, मेहनत कर रहे हैं, दिन भर मेहनत कर रहे हैं, लेकिन मेहनत करने के साथ साथ वही हलाल पैसा हराम जगह पर लगा रहे हैं, बीड़ी पी रहे हैं, सिगरेट पी रहे हैं, तंबाकू खा रहे हैं और न जाने कौन कौन सी गलत हरकतें कर रहे हैं। तुम अपना माल जो है सही जगह लगाए, गलत जगह इस्तेमाल करने से हर मुमकिन तरीके से अपने आप को बचाएं। और याद रखें, मैं फिर से दोहरा रहा हूं, ये जिंदगी जो अल्लाह ने आपको दी है ये अमानत है। इस जिंदगी के ताल्लुक से हर हर लम्हे का अल्लाह कल कयामत के दिन हिसाब लेगा आपसे। और याद रखें, ये आपकी जिंदगी है तो सिर्फ आपकी जिंदगी पर आपका हक नहीं है, आपकी बीवी का हक है, आपके बच्चों का हक है, आपके घर वालों का हक है और दीगर तमाम लोगों का हक है, दूसरे लोगों का ख्याल। जिंदगी जो आप सिर्फ अपने लिए जीते हैं ये असल जिंदगी नहीं है। असल जिंदगी ये है कि आप अपना भी ख्याल रखें, घर वालों का ख्याल रखें, समाज का ख्याल रखें और अपनी जिंदगी को कुरान और हदीस की रोशनी में गुजारने की कोशिश करें। ये चंद बातें थी जो इस मौजू के हवाले से मैंने आपके सामने रखने की कोशिश की। इस हवाले से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन मैंने मोटी मोटी बातें आपके सामने रखी समझने के लिए, समझाने के लिए। और अगर कोई बंदा समझना चाहे, एक बात उसकी काफ़ी है कि नशा आवर चीज़ें इस्तेमाल करना शरीयत ने मना किया है। आप समझो तो ये बहुत बड़ी बात है, बच सकते हो, और ना समझो तो जिंदगी भर ये काम करते रहो। कौन आपको रोकने वाला है और कौन आपको इस चीज़ से मना करने वाला है? अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है, अल्लाह हम सभी को हर किस्म के गुनाह से, हर किस्म की खराबियों से, गलत चीज़ों से, गलत आदतों से दूर रहने और उनसे बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हम सभी को नेकियों के काम करने की तौफीक दे। जब तक अल्लाह दुनिया में जिंदा रखे, इस्लाम और ईमान पर जिंदा रखे, खातिमा तो खातिमा बिलखैर हो। وصلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته। ऐसे ही फायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें ताकि आपके लिए जरियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का जरिया भी बने। आमीन। जजाकल्लाहु खैरन।